कैसे ड्रिलिंग मशीन से धुआं आने लगा। राम राम सभी भाई को। सुबह उठकर मैं चल देता हूँ सिलेंडर की टंकी भरवाने के लिए। सिलेंडर की टंकी उठाकर मैं आ जाता हूँ इस दुकान में। इससे सबसे पहले मैं आटा लेता हूँ जो कि हम गरीबों को दान करेंगे। फिर मैं घर आकर ये क्वाड उतार लेता हूँ। ये क्वाड मैंने इस दीवार से उतारा है और यहाँ पर एक नट है, वो अभी दोबारा निकालेंगे। और ये तार है जिसके कारण ये क्वाड अटक रहा है, मैं इसे निकाल दूंगा। फिर हमने ड्रिलिंग मशीन से इस बींद के पार मोरा निकालना चाहा, पर इसमें से धुआं आने लगा। फिर हमने सोचा कि हमारी ड्रिलिंग मशीन ख़राब हो चुकी है। फिर हमने ऊपर मोरा निकाला। ऊपर मोरा निकाल कर हमने अपना क्वाड इस दीवार पर फिट कर दिया। फिट करने के बाद ये दो ईंट इधर आके गिर गए। फिर हमें सोचा कि इस क्वाड को दोबारा खोल कर हम मिस्त्री से ये क्वाड सेट करवा लेंगे। इसी के साथ बाय बाय। मिनी ब्लॉग।